Cough syrup deaths in children, a preventable tragedy. Recently, about 14 children deaths रिपोर्ट हुए इंडिया में ड्यू टू contaminated cough syrup. Our hearts break for every family. Deep condolences to the parents and the relatives of those families. ये केसेस मध्य प्रदेश और कुछ और स्टेट्स में रिपोर्ट हुए हैं. नमस्ते, आई एम डॉक्टर जीबी सत्तूर, सीनियर फिजिशियन, हुबली, कर्नाटका. रिसेंट कॉफ सिरप डेथ्स जिसमें कुछ छोटे बच्चों की जान चली गई. हर पेरेंट का सवाल यही है कि एक सिंपल कॉफ सिरप जो हर घर में होता है वो इतना डेंजरस हो सकता है क्या? चलिए समझ लेते हैं सीधी और सिंपल बात में. इन्वेस्टिगेशन से पता चला कुछ कॉफ सिरप में मिला डाइथिलीन ग्लाइकॉल यानी DEG एंड इथिलीन ग्लाइकॉल EG. DEG और EG ये एक इंडस्ट्रियल केमिकल है, इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट्स हैं, ह्यूमन यूज के लिए बिल्कुल अनसेफ है. कभी गलती से कभी सस्ती क्वालिटी के रॉ मटेरियल के चक्कर में एक कॉफ सिरप में मिक्स हो जाता है. DEG, EG किडनीज, लिवर और ब्रेन को बहुत नुकसान पहुंचाता है. किडनी फेलियर, रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकते हैं. छोटे बच्चों में तो ये थोड़ी सी मात्रा भी लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है. गवर्नमेंट रिस्पॉन्स बहुत रीअश्योरिंग है. जैसे ही बात समझ में आई सरकार ने तुरंत एक्शन ली है. एक कोल्ड ड्रिफ्ट ब्रांड का बना सभी स्टॉक्स सीज हुए और फैक्ट्री के खिलाफ क्रिमिनल केस भी चालू हुआ है. और कर्नाटक स्टेट में भी कई जांच चल रही है कॉफ सिरप्स की. ये जरूरी है ताकि और कोई बच्चा इस जहर के शिकार ना बने. मैसेज टू पेरेंट्स, याद रखिए बच्चों में हर कॉफ के लिए सिरप जरूरी नहीं होती. 90% कॉफ बच्चों में वायरल होते हैं और 4-5 दिन में अपने आप ठीक हो जाते हैं. तो पेरेंट्स क्या करें? डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें. दवा की लेबल, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट चेक करें. छोटे बच्चों के लिए सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल नहीं. नो सेल्फ मेडिकेशन फॉर चिल्ड्रन. अगर सिरप देने के बाद वॉमिटिंग, यूरिन प्रॉब्लम होती है तो तुरंत हॉस्पिटल चले और हेल्थ अथॉरिटीज को भी आप रिपोर्ट करें. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहती है कॉफ और कोल्ड मेडिसिन के फायदे छोटे बच्चों में बहुत कम पर रिस्क ज्यादा होता है. अमेरिका में 2 साल से छोटे बच्चों को कॉफ सिरप देना मना है. इंडिया में हेल्थ मिनिस्ट्री आगे जाके ये भी कहा है कि कुछ कॉम्बिनेशंस 4 साल से छोटे बच्चों के लिए अनसेफ हैं. 5 से 10 साल के बच्चों में सिरप सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर आपको देना है. तो मैसेज सिंपल है दोस्तों, हर कॉफ के लिए सिरप नहीं, केयर जरूरी है. बच्चों को रेस्ट दीजिए, पानी पिलाइए, ज्यादा स्टीम दीजिए और अपना प्यार, योर लव दीजिए. डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिए. सेफ रहना है हम सबको. सोच समझकर डॉक्टर को बताकर दवा लेना है हमेशा, क्योंकि हर कॉफ सिरप सेफ नहीं होता. Each child is very precious and deserves safe medicines. Consult your doctor before giving any cough syrup. Take care. Bye.